अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त खरीद हैं। मोटर सिटी में एक दरख्त के साए पे खड़ा हूँ। ये फोक्सल 8 और फोक्सल 9 के सामने हूँ। फोक्सल 8 से आर्डर पिक कर रहे हैं। तो मैंने अपनी अक्सर वीडियो में बताया कि मोटर सिटी में सर्दियों में सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ती है और गर्मी में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो पिछली बारिशों की वजह से तो जो पेड़ पौधे हैं वो तो बहुत खुशहाल है, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है। तो कुछ ऐसे भी दरख्त हैं, ऐसे पौधे हैं जिनको हमेशा के लिए पानी की ज़रूरत होती है। तो दुबई में बहुत कम दरख्त हैं जो सूख जाते हैं, वो भी किसी बीमारी की वजह से, लेकिन पानी की वजह से नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट ने इसके ऊपर इन पैपों के ज़रिए, ये नीम का दरख्त है, इसमें पानी होता है। और चैनल पर नया सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अपने दोस्तों के आगे शेयर करो। आज मोटर सिटी में कब तक रहते हैं सब आपके साथ शेयर करेंगे, हमारे साथ रहिए। तो मिलते हैं नई जगह पे।
जाते